अक्सर पहली बारिश के बाद मिट्टी से आ रहा एक सुकून भरी खुशबू आपने भी कभी जरूर फील किया होगा। हाँ, मैंने भी किया है। कसम से क्या महक होती है। लेकिन क्या आपको पता है ये स्मेल एक्चुअल में होती क्या है और हमें इतना सुकून भरा एहसास क्यों दिलाता है? वेल, इसे कहते हैं पेट्रिकोर। ये होती है एक स्पेशल केमिकल जियोस्मीन जिसे मिट्टी के अंदर बैक्टीरियाज बनाते हैं। जैसे ही बारिश की बूंदें जमीन से टकराती है तो जियोस्मीन हवा में फैलने लगता है। आप बिलीव नहीं करोगे, हमारी नाक इस केमिकल को इतनी तेजी से पकड़ती है, मात्र एक ड्रॉप से भी 200 मीटर तक इसकी स्मेल फैल सकती है। सोचो कितनी पावर है केवल एक बूंद में।